والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين آمنت بالله صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مل کے درود پاک پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین حمد و ثنا کے بعد میرے نہایت والے اور احترام آل اولاد علی سید آصف شاہ صاحب مشہدی کاظمی دامت برکات مولا علی قدسیہ آپ کی زیر صدارت یہ محفل پاک ہے جن بزرگان دین کی نسبت سے یہ محفل پاک کی ہے ان کا سایہ بھی ہم پر قائم و دائم ہے اللہ ان تمام کا سایہ ہم پر قائم فرمائے موضوع تو میرا بڑا طویل ہے لیکن وقت کا دامن بڑا تنگ ہے کیونکہ اہل بیت کی شان ایسی شان ہے راتیں ختم ہو سکتی ہیں اہل بیت کی شان کا ایک کے باب کا ایک پہلو بھی مکمل نہیں ہو سکتا موضوع کی طرف جیسا کہ قاری صاحب نے آپ کو آیت پاک کا ترجمہ بھی سنا دیا اور اس کا پس منظر بھی سنا دیا کہ حضور کی بارگاہ میں صحابہ کرام حاضر ہوئے تو کملی والے آقا کو رب نے یہ پیغام بھیجا جبریل آئے جب صحابہ کرام آئے تو آقا خاموش ہوئے جبریل پیغام لے کے آئے یا رسول اللہ اپنی پاک زبان سے اپنے غلاموں سے فرمائیں کہ آپ سے کسی بات پہ کوئی اجر طلب نہیں کرتا الا المودۃ فی القربٰ سوائے اس کے کہ میری اہل بیت سے مودت کرو اب ایک فقرہ جو میں آپ کو دے رہا ہوں یہ آپ لوگوں کی توجہ اگر اس فقرے پر ہوگی تو آپ کو اس بات کی سمجھ آئے گی رب تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا الا المودۃ محبت نہیں فرمایا کیا فرمایا مودۃ مفسرین کرام نے مودت کی تفسیر کچھ اس طرح کی ہے فرمایا مودت اور محبت کے اندر فرق ہے اس کی سادہ مثال دی فرمایا مینڈک کی پانی کے ساتھ محبت ہے وہ پانی کے اندر بھی تیرتی ہے پانی کی بہر بھی رہ لیتی ہے خشکی میں پھرتی رہتی ہے لیکن مچھلی کی پانی کے ساتھ محبت نہیں بلکہ مودت ہے مچھلی پانی میں رہے تو زندہ رہتی ہے جو ہی پانی سے باہر آئے تو مچھلی جان دے دیتی ہے لیکن پانی کی جدائی برداشت نہیں کرتی رب نے قرآن میں محبت نہیں فرمایا فرمایا مودت فی القربا میری اہل بیت سے مودت کرو اس طرح محبت کرو میری اہل بیت سے کہ جان کا نذرانہ پیش کرنا پڑے تو جان پیش کر دو لیکن اہل بیت کی محبت سے پیچھے ہو اور اس کی ایک اور تفسیر مفسرین نے لکھی ہے کہ اہل بیت کی جو محبت ہے وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے ہمارے ایمان کی جڑ ہے ہمارے ایمان کی بنیاد ہے اگر ہمارے دل میں نبی کی آل کی محبت ہوگی قرابت داروں کی مودت ہوگی تو ایمان زندہ رہے گا اگر دل میں محبت اہل بیت نہیں ہے تو ایمان مردہ ہو جائے گا اس لیے اللہ نے جو قرآن میں حکم دیا وہ کیا فرمایا مودت فی القربٰ کہ ٹوٹ کر اپنی جان سے بھی زیادہ اگر کسی سے پیار کرنا ہے تو وہ نبی کی آل ہے حضور کی آل سے پیار ہے رب تعالیٰ نے بڑی شانیں اور بڑی عظمتیں بیان فرمائی ہیں اہل بیت کی صرف اشارہ کرتا جاؤں
मौला अली मुश्किल कुशा शेरे खुदा अलैहिस्सलाम की शान में अल्लाह ने 300 आयतें कुरान में नाजिल फरमाई हैं। कितनी आयतें जी? मौला अली मुश्किल कुशा शेरे खुदा की शान में कितनी आयतें कुरान में आई? 300 आयतें अल्लाह ने कुरान में नाजिल फरमाई हैं। किसकी शान में? मौला अली मुश्किल कुशा शेरे खुदा अलैहिस्सलाम की शान में। अब जो मैंने आपके सामने आयते पाक पढ़ी, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, ए ईमान वालों तकवा इख्तियार करो, वकूनु मअस्सादिकीन, और हो जाओ सच्चों के साथ। अब इस आयत के दो पहलू हैं, ईमान वालों तकवा इख्तियार करो और सच्चों के साथ हो जाओ। सैयदना सुलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अर्ज़ करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस आयत से आम मोमिनीन मुराद हैं या ख़ास मुराद हैं? तो कमली वाले आका ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह से आम मोमिनीन मुराद हैं। ए ईमान वालों तकवा इख्तियार करो, वकूनु मअस्सादिकीन से फरमाया ख़ास लोग मुराद हैं। तो सैयदना सुलमान फारसी ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह ज़रा वो ख़ास लोग जो हैं मुझे उनका इल्म तो बताइए। तो कमली वाले आका ने इरशाद फरमाया, वो ख़ास लोग वो हैं, एक तेरे पास मेरा भाई अली बैठा है और उसकी औलाद है, वकूनु मअस्सादिकीन, जो इन सच्चों के साथ हो जाएगा वो निजात पा जाएगा। अल्लाह ने कुरान में इन सच्चों के साथ होने का हुक्म दिया है। तो यहाँ पे जो सच्चे मुराद हैं वो कौन हैं? वो अली पाक हैं और अली पाक की औलाद हैं, यानी अहले बैत या तुहार। अहदीस अगर हम उनका मुताला करते हैं तो सबसे ज़्यादा अहदीस जिस सहाबी की शान में आई हैं वो हैं मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। कमली वाले आका ने इरशाद फरमाया, मैं अली से मोहब्बत करता हूँ, अली से मोहब्बत करता हूँ, अल्लाह तू भी अली से मोहब्बत कर, और जो अली से मोहब्बत करता है तू उससे मोहब्बत कर। फिर एक और मकाम में फरमाया, या अल्लाह मैं हसन हुसैन से मोहब्बत करता हूँ, वो आबा हुमा उम्मा हुमा, इनके बाप और इनकी माँ से मोहब्बत करता हूँ, या अल्लाह तू भी इनसे मोहब्बत फरमा, और जो उनसे मोहब्बत करे या अल्लाह तू उससे मोहब्बत फरमा। ये बड़ी प्यारी दुआ है जो कमली वाले आका ने हमारे लिए मांगी है, जो अहले बैत से मोहब्बत करेगा अल्लाह उससे मोहब्बत करेगा। अगर रब की मोहब्बत के तलबगार हो, चाहते हो कि रब तुमसे मोहब्बत, फिर दाएं बाएं ना जाओ बल्कि अहले बैत का दामन थाम लो। जब तुम अहले बैत का दामन थाम लोगे खुद रब्बुल जलाल तुम्हें अपना महबूब बना लेगा। मौला अली मुश्किल कुशा शेरे खुदा रदी अल्लाह तआला अन्हु, आपका मकाम ना मैं बयान कर सकता हूँ, ना आज का कोई मुहद्दिस मुफक्किर जो पहले गुजर चुके हैं कोई भी आपका मकाम बयान नहीं कर सकता। आपकी शान वो खुद खुदा जाने या खुदा का महबूब जाने कि मौला अली मुश्किल कुशा की कितनी शान हैं। अब एक बात, क्योंकि वक्त बड़ा मुख्तसर है, मौला अली की शान बयान करने का टाइम नहीं, सिर्फ मैं आपको जो नुक्ते दे रहा हूँ, ये नुक्ता ऐसा नुक्ता दे रहा हूँ, अगर इसको आप समाप्त करेंगे दिल ईमान से तो आपका ईमान ताज़ा होगा। जब हम ईमान लाते हैं, इस्लाम कबूल करते हैं, तो उसके लिए तीन मराहिल हैं। कितने मराहिल हैं? तीन। ला इलाहा इल्लल्लाह, ये पहला मरला है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कौन सा मरला है? दूसरा मरला है। ज़रा बात को और समझा दूँ, जब मुर्दा कब्र में जाता है, जब मुर्दा कब्र में जाता है उससे कितने सवाल होते हैं? तीन। मर रब्बों का, तेरा रब कौन है? माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है? अब जो तीसरा सवाल है, मुहद्दिसीन ने लिखा है तीसरा सवाल लाजमी और अहम भी है, अगर तीसरे सवाल का जवाब दुरुस्त ना हुआ तो पहले दो जवाब अगर तो कब्र के अंदर कामयाबी नहीं है। ये बात मेरी समझें। अब पहला सवाल क्या है? मर रब्बों का, तेरा रब कौन है? माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है? अगर कोई शख्स ये कह दे कि मेरा दीन इस्लाम है, मेरा दीन इस्लाम है, बात तो पूरी हो जाती है। लेकिन तीसरा सवाल रखा, माँ कुन ततकून फी हक हाज़ा रजुल, तू कमली वाले आका के बारे में क्या कहता था, इनके बारे में तेरा क्या अकीदा था? अगर वो कह दे कब्र में ये मेरे आका हैं, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह हैं, तो उसका जवाब दुरुस्त होगा तो वो कामयाब होगा। अब आइए पहली बात की तरफ, ईमान के लिए कितने मराहिल हैं? अब तक आपने सिर्फ दो सुने होंगे,
आज तीसरा सुन लें। पहला मरला क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। दूसरा क्या है? मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। आइए फिर आपको हदीस से समझाता हूँ। मेरे और आपके लजपाल आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया? कमली वाले आका ने इरशाद फरमाया, ए अली, क्या फरमाया? ए अली, तुझसे सिर्फ मोमिन मोहब्बत करेगा, तुझसे सिर्फ मोमिन मोहब्बत करेगा, और तुझसे बुग्ज सिर्फ और सिर्फ मुनाफिक रखेगा, सिर्फ और सिर्फ मुनाफिक रखेगा। ये कसवटी ईमान है। जो तीसरा मरला है ये कसवटी ईमान है। फरमाया, अली, तुझसे जो मोहब्बत करेगा वो सिर्फ मोमिन होगा, और जो तुझसे बुग्ज रखेगा वो मुनाफिक होगा। अगर कोई शख्स ला इलाहा इल्लल्लाह कह देता है, मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ लेता है, लेकिन अली वलीउल्लाह नहीं कहता, अली की मोहब्बत उसके दिल में नहीं होती, उसके दिल में अली का बुग्ज होता है, वो ईमान वाला नहीं हो सकता। वो मुनाफिक तो हो सकता है, उसका ईमान पूरा नहीं हो सकता। इसलिए कसवटी ईमान जो है वो अली की मोहब्बत है और हुजूर की आल की मोहब्बत है। कमली वाले आका ने इरशाद फरमाया, रासुल ईमान है, असासुल ईमान है, ईमान की बुनियाद और ईमान की मोहब्बत किसे फरमाया? फरमाया, रासुल ईमान है, असासुल इस्लाम है, हुब्बी व हुब्ब अहले बैती। फरमाया, ईमान की बुनियाद, इस्लाम की बुनियाद मेरी मोहब्बत और मेरी अहले बैत की मोहब्बत है। मौला अली मुश्किल कुशा शेरे खुदा को अल्लाह ने बड़े कमालात, बड़े ही कमालात आए हैं। सिर्फ एक वाक्या आपकी नज़र करता हूँ। टाइम आपने दिए हैं 19 मिनट, टाइम काफ़ी पड़ा हुआ है। सिर्फ एक वाक्या मौला अली का आप समाप्त फरमाएं। अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा। करीम आका ने इरशाद फरमाया, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। अना दारुल हिकमत व अलीयुन बाबुहा, मैं हिकमत का दरवाज़ा हूँ, अली उसका, मैं हिकमत का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। अब हिकमत के शहर कैसे थे? एक शख्स आपके पास आया, उसके साथ 3 लोग हैं, उनके पास 17 ऊँट हैं। कितने ऊँट हैं? 17 ऊँट। उन्होंने कहा, इनमें से 17 में से आधा एक का हिस्सा है, एक का हिस्सा तिहाई है और एक का हिस्सा दूसरा है, आप इनमें तकसीम करें। तकसीम इस अंदाज में करें, तकसीम इस अंदाज में करें कि किसी ऊँट को ज़बा ना करना पड़े, पूरा पूरा ऊँट तकसीम हो जाए, मुख्तसर करके। मौला अली मुश्किल कुशा इत्मीनान के साथ आपने फरमाया, जाओ बैतुल माल से एक ऊँट ले आओ। बैतुल माल से एक ऊँट लाया गया। अब कितने होंगे भाई? 18। आपने फरमाया, जिसका दूसरा हिस्सा है वो सामने आए, आपने 9 ऊँट उसको दे दिए, 9 ऊँट उसको दे दिए, 9 × 2 = 18। फरमाया, जिसका तिहाई हिस्सा है वो सामने आए, जिसका तिहाई हिस्सा है वो सामने आए, 6 ऊँट उसको दे दिए, 6 ऊँट उसको दे दिए, तिहाई तीसरा हिस्सा, 6 × 3 = 18। फरमाया, जिसका दूसरा हिस्सा है वो सामने आए, जिसका 9वां हिस्सा है वो सामने आए, दूसरे को 9 दिए, तिहाई वाले को 6 दिए, और जिसका बनता है 9वां हिस्सा, फरमाया, वो सामने आए, वो सामने आया, 2 ऊँट उसको दिए, 9 × 2 = 18, 9वां हिस्सा 18 का बनता है 2। अब 9 और 5 = 15, 2 = 17। आपने 17 ऊँट तकसीम भी कर दिए, 1 ऊँट बैतुल माल ने वापस कर दिया। आपने इस तरह से वो 17 ऊँट उन अफराद के अंदर तकसीम फरमाया। ये आपकी हिकमत थी, ये आपका इल्म था। रब्बे ज़ुल जलाल से दुआ है, रब तआला हम सब को अमल की तौफीक अता फरमाए, अहले बैत की सच्ची मोहब्बत अता फरमाए।